डॉग गिफ्ट को बहुत ही गौर से देख रहा होता है, पर ये क्या है तो घर साफ करने की मशीन होती है, जिसकी वजह से मालिक डॉग को साइड में करके मशीन को चार्जिंग पे लगा देते हैं। मशीन चार्ज होकर स्कैन करके घर को अपने काम पे लग जाती है और वह डॉग का खाना भी साफ कर देती है। पर रात को मशीन पे बिजली गिर जाती है, जिससे वह अगले दिन गुस्से में काम करने लगती है और वह मशीन डॉग से पहले उसका खाना भी उठा लेती है, जिससे डॉग बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाता है। वो दोनों लड़े रहे होते हैं जब मशीन की बैटरी डाउन हो जाती है। डॉग को उस पर दया आ जाती है और डॉग उसे फिर से जाके चार्जिंग पे लगा देता है और रात भर बैठ के उसका इंतजार करता है। मशीन के चार्ज होने के बाद वो दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं।